और इसके इंजन में साउंड हो रखा है, साउंड चेक करें। और बुलेट में इंजन ऑयल नहीं है, इंजन ऑयल बिल्कुल ख़त्म हो रखा है। और आपको इंजन ऑयल निकाल के दिखाते हैं बुलेट में कितना इंजन ऑयल निकल रहा है। ये साउंड चेक करें, ये चेक करो, इंजन ऑयल निकल रहा है बुलेट में से 10 ग्राम भी, और 10 ग्राम से भी कम निकला है ऑयल। चेक करो, ये नीचे का ऑयल होता है। और चेक करो साउंड इंजन का सर्विस हो चुकी है बुलेट की, ओके रिपोर्ट कर दिए बुलेट अपनी, और साउंड ओके रिपोर्ट हो चुका है। सर इसमें इंजन साइलेंट कर दिया है। थैंक यू।